1461 ईसवी ईस्वी बहराए अस्वत की गहराइयों से टकराने वाली लहरों के शोर में एक ऐसी आहिस्ता सी धमक सुनाई देती है जो आने वाले तूफानों तो की खबर दे रही है आसमान पर गहरे बादल और जमीन पर एक बेमिसाल लश्कर ये कोई आम लश्कर नहीं ये वही फाते है जिसने कुतून के आहिनी दरवाजों को तोड़कर तारीख को बदल दिया था और यह है सुल्तान मोहम्मद फाते लेकिन इस बार हदफ है बाज़ंतीनी सल्तनत का आखिरी किला एक आखिरी ख्वाब और एक उम्मीद का आखिरी चिराग तराब सोन ये शहर सदियों से बहराए अस्वद के किनारे अपनी जादुई फसीलों और सुनहरी गिरजाघरों के साय में सांस ले रहा था इसके हुक्मरान डेविड कोमिनोंस अभी तक खुद को बासंतीनी ताज का वारिस समझता था मगर हकीकत यह थी कि इनके इर्द गिर्द का पूरा जहान बदल चुका था और उस्मानियों का साया इनके सर पर अब आ पहुंचा था खुशकी से गरजता तोपखाना, खाना समंदरों से उमड़ता हुआ उस्मानी बेड़ा और दरमियान में किले की पथरीली दीवारों के पीछे एक महसूर सल्तनत त्रराब के बाजारों में खामोशी अब फैल चुकी थी मगर गिरजा घरों में दुआएं गूंज रही थी और हर शख्स जानता था कि अगर ये किला गिरा तो हज़ार साल बाद दास्तान हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी दोस्तों ये कोई आम जंग नहीं थी यह एक सल्तनत की आखिरी सांसें और दूसरी सल्तनत के अरूज का फैसला लम्हा था और इसी लम्हे के मरकज में खड़ा था एक मर्द जिसे दुनिया आज भी फाते के नाम से याद करती है दोस्तों ये जंग क्यों हुई और क्या वजूहत थी सबसे पहले ये तराब की फता महज एक शहर का गिरना नहीं था यह एक अहद का अख्ताम और एक नई तारीख का आगाज़ था इस शहर के गिरने के साथ ही बाजंतीनी सल्तनत का वो आखिरी चिराग भी बुझ गया जो कस्तूतनिया के सकूत के बाद भी धुंधली रोशनी में चल रहा था अब हज़ार साल बाज़ंतीनी इकतदार एक, एक कहानी बनकर किताबों में बंद हो चुका था बहराए असवद जो कभी दुश्मन बेड़ों की आमाज का था अब उस्मानियों की अंदरूनी झील बन चुका था इसके हर साइल पर अब हिलाल का साया था और किसी गैर ताकत को यह जरूरत नहीं थी कि इसके पानियों पर अब कदम रख सके मशरकी अना और कपकास अब पहले से कहीं ज़्यादा महफूज थे और तराफ जोन की मजबूत फसीले अब सल्तनत उस्मानिया की ढाल बन गई थी ये फतह सिर्फ तलवार की नहीं बल्कि मीशत की थी तरफ़ से उनके तजारती रास्ते जो वस्ती एशिया से यूरोप तक फैले हुए थे अब उस्मानियों के हाथ में आ गए थे हर काफिला हर जहाज और हर तजारती रास्ता अब उस्मानियों के कंट्रोल में था और सबसे बढ़कर ये शहर वो दरवाज़ा था जिससे सलीबी ताकतें मशरक में दाखिल हो सकती थी जब यह दरवाज़ा बंद हुआ तो मशरक में सलीबी ख़तरे का आखिरी इम्कान भी ख़त्म हो गया इसी तरह त्रराफ़ जोन की फ़तह ने ना सिर्फ़ एक सल्तनत का ख़ात्मा किया बल्कि एक और सल्तनत के लिए एक ऐसा मजबूत किला तामीर किया जिसके सतून आने वाली सदियों तक कायम रहे ये सब कुछ और वो लम्हा बाल वाकियात जो इस जंग को तारीख़ की अजीम तरीन फतवाहत में शामिल करते हैं ये सब कुछ इस वीडियो में दोस्तों जब हम जंग त्रराप जोन के पस मंज़र की गहराई में उतरते हैं तो ये एहसास होता है कि ये महज एक शहर की पता नहीं थी बल्कि एक सदियों पुरानी सियासी बसात का आखिरी वार था चौदह सौ तिरपन ईस्वी में कुस्तुन्तुनिया के सकूत के बाद भी बाज़ंतीनी सल्तनत का एक छोटा सा टुकड़ा ट्रेबी जोड बहराए के मशरकी साहिल पर अब भी मौजूद था ये टुकड़ा ना सिर्फ एक तारीखी इलामत था बल्कि ईसाई यूरोप के लिए मशरक में बची कुची आखिरी उम्मीद भी थी इस रियासत के हुक्मरान डेविड कोमिनतनिया के जवाल के बाद भी खुद को बाजंतिनी तख्त का वारिस समझता था वो जार्जिया क्रीमिया और हत्ता के पापाए रूम से मदद के वादे हासिल करने की कोशिश में था उस्मानियों के लिए ये महज एक पड़ोसी रियासत नहीं थी बल्कि एक मुमकिन ख़तरा थी क्योंकि यूरोपी सलीबी ताकतों के लिए एक मज़बूत अड्डा बन सकती थी सुल्तान मोहम्मद फाते जानते थे कि जब तक त्राप आज़ाद है बराय असमत मुकम्मल तौर पर उस्मानी झील नहीं बन सकता इसके अलावा अनातोलिया के मशरकी तुर्कमान उम्र भी अक्सर त्राप के साथ ताल्लुक़ में रहते थे जो सल्तनत ओस्मानिया के लिए एक अंदरूनी चैलेंज भी था दोस्तों मज़ीद त्राप एक अहम तजारती मरकज़ था जो वस्ती एशिया और यूरोप के दरमियान माल असले की तरसील का रास्ता फ्राहम करता था अगर इसे काबू में ना लिया जाता तो ये दुश्मन कुवतों के लिए उस्मानी सरजमीन में घुसने का दरवाज़ा बन सकता था यूँ सियासी फौजी और तजारती वजूहत एक नुक्ते पर मिली और सुल्तान मोहम्मद फ़ाते ने फैसला किया कि अब वक्त आ गया है कि इस आखिरी बाजंतीनी चुराग को भी बुझा दिया जाए ताकि उस्मानी सल्तनत का मशरक़ी महाज हमेशा के लिए महफूज हो जाए दोस्तों आसमान पर बादल छाए थे समंदर की लहरें भिपरी हुई थी और ज़मीन पर एक खामोश मगर मोहल्लिक हरकत जारी थी ये चौदह सौ इकसठ ईसवी की गर्मियों के दिन थे जब सुल्तान मोहम्मद फाते ने तनाव सोन की तरफ बढ़ने का फैसला किया कस्तूतनिया की फतह के आठ वर्ष बाद अब इनका इरादा बैरा अस्वत के मशरकी किनारे पर खड़े बाजंतीनी सल्तनत के आखिरी किले को मिटाने के थे सुल्तान ने इस मुहिम के लिए नहायत चालाकी से मनसूबा बनाया सबसे पहले अनातोलिया के वस्त में मौजूद तुर्कमान उमरा और छोटे हुक्मरानों को अपने ताबे करके मुमकिन बगावत का रास्ता बंद किया इसके बाद उन्होंने लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम किया एक अजीम बड़ी फौज जो अनातोलियों के पहाड़ों और वादियों से गुजरती हुई तलाब जोन की तरफ बढ़ेगी और दूसरा बहरी बेड़ा जो बहरा असमत के पानियों में तैरता हुआ सीधा तरफ से उनकी बंदरगाह के सामने जा खड़ा होगा ताकि दुश्मन का समंदरी रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद हो जाए ये मुहिम किसी आम जंग की तरह नहीं थी रास्ते में उस्मानी फौज को अनातौलिया के मशरकी हिस्सों में मौजूद चंद किला बंद मुकामात पर मजाती क़वतों को भी कुचलना पड़ा हर जगह सुल्तान का झंडा लहराया हर मुकाम पर यह पैगाम दिया गया कि उस्मानी ताकत के सामने कोई रुकावट ज़्यादा देर खड़ी नहीं रह सकती दूसरी तरफ बहरी बेड़े के कमांडरों को वाजिया हुक्म था कि वो त्रराप जोन की बंदरगाह को मुकम्मल महासरे में ले लें उस्मानी जहाज़ों के से पान जैसे ही उपक पर नमोदार हुए शहर के अंदर खौफ की लहर दौड़ गई त्रराप जोन के लोग जानते थे कि ये वही सल्तनत है जो कस्तुमतनिया के आइनी दरवाजे तोड़ चुकी है जून के दरमियान तक खुश्की और समंदर दोनों तरफ से शहर को घेर लिया गया तो उफ खाने बुलंद पहाड़ी मकामा पर नस्फ़ हो चुके थे और उस्मानी दस्ते रोज बरोज शहर की फसीलों के करीब आ रहे थे तराब सोन के गिरजा घरों में घंटियाँ बज रही थी दुआएँ की जा रही थी मगर हर गुजरता दिन शहर के लिए मज़ीद खतरा बन रहा था दोस्तों अब खेल का आगाज़ हो चुका था एक तरफ तारीख का सबसे तजर्बाकार और दलेर फाते और दूसरी तरफ एक महसूर सल्तनत जो अपनी बका की आखिरी जंग लड़ने जा रही थी समंदर की गहराइयों से उठती हुई धुंध और पहाड़ों से उतरती हुई ठंडी हवा तरफ उनके गिरद घेरे डाले खड़ी थी जून चौदह सौ इकसठ ईस्वी के आखिर में जब उस्मानी तोपों की पहली गरज ने इस सुकूत को चीर कर रख दिया तो ये सिर्फ पत्थरों पर गोले नहीं बरस रहे थे ये एक हज़ार साल सल्तनत के दिल पर गोले बरस रहे थे सुल्तान मोहम्मद फाते ने अपनी चालाकी और तजर्बे का भरपूर इस्तेमाल किया खुश्की की तरफ से उस्मानी फौज ने शहर की फसिलों को घेर रखा था जबकि भहरी बेड़े ने समंदर की तरफ से बंदरगाह को मुकम्मल तौर पर बंद किया हुआ था अब एक कैद खाने की मानंद था जहाँ से ना कोई इमदाद आ सकती थी ना कोई फरार मुमकिन था शहर के अंदर हालात तेज़ी से बिगड़ने लगे खाने पीने का जख़ीरा महदूद था और महासरे के इब्तई दिनों में ही महंगाई आसमान को छूने लगी बाज़ारों में लोग अनाज के दाने गिन गिन कर ख़रीदते थे और पानी के कुएँ फौजी निगरानी में आ गए गिरजाघरों में रोजाना दुआएं होती औरतें और बच्चे आहोजारी करते मगर फसीलों के ऊपर तैनात सिपाही जानते थे कि यह दुआ और हिम्मत ज़्यादा देर काम नहीं आएगी। उस्मानी तोफ़ खाने जिसने कुतूनतनिया में अपनी दहशत का लोहा मनवाया था अब त्रापसोन की पथरीली दीवारों को निशाना बना रहा था हर गोले के बाद शहर की गलियों में गर्द गुबार का तूफान उठता और लोगों के दिल धड़क उठते दीवारों पर मौजूद महाफज तीर बरसाते मगर उस्मानियों की मुनज़म सफ़े ढालों के साय में आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती रही एक रात त्रापसोन के महाफजों ने अचानक एक जुआबी हमला किया उम्मीद थी कि किसी तरह महासरे का दायरा तोड़ा जा सके मगर सुल्तान के सिपाही लड़ने के माहिर थे इस हमले को पलक चपकते ही पसपा कर दिया कई महाफिस कैदी बना लिए गए और बाकी वापस भाग गए इस नाकाम कोशिश ने शहर के हौसले को मजीद तोड़ दिया इसके साथ साथ सुल्तान मोहम्मद फ़ाह ने फौज और शहरियों पर नफ्सियाती दबाव भी डाला सुल्तान मोहम्मद फाते जानते थे कि जंग सिर्फ़ तलवार और तोप से नहीं जीती जाती बल्कि दिमाग और दिलों पर कब्जा करना भी ज़रूरी है उन्होंने महासरे के दौरान दुश्मन को नफसियाती दबाव में रखने के लिए वक्फे वक्फे से तोपों के गोले जारी रखे रात के अंधेरे में उस्मानी नकारे गूँजते मछलों की कतारें पहाड़ों पर आग की दीवार सी बना देती और शहर के अंदर हर शख्स सोचता कब आखिरी हमला होगा जो सब कुछ ख़त्म कर देगा डेविड कोमिन ने चारजिया और दीगर मसीह अतहादियों को खतूत भेजे मगर कोई मदद ना आई बहराए अस्पद उस्मानियों के बहरी बेड़े के कब्जे में था और खुश्की के रास्ते में उस्मानी फ़ौज की मजबूत दीवार हायल थी त्रापसोन के लोगों ने पहली बार महसूस किया कि वो दुनिया से कट चुके हैं और अब सिर्फ अपनी किस्मत का इंतज़ार कर सकते हैं दोस्तों महासरे के कई हफ़्ते गुजरने के बाद फसीलों के कई हिस्से कमज़ोर हो गए तोपों की गोलाबारी ने एक बड़े हिस्से में दरार डाल दी थी सुल्तान ने अपने जर्नीलों को हुक्म दिया कि अगले हमले में शहर की दीवारें तोड़ दी जाएं। अगले दिन फजर के वक्त उस्मानी फ़ौज ने मुकम्मल यलगार की मंजीकों तोपों तीर अंदाजों की मुसलसल फायरिंग के दरमियान सिपाही सीढ़ियां लगाकर दीवारों पर चढ़ने लगे शहर के महाफसों ने ज़बरदस्त मुजामत की मगर उस्मानी सिपाही कदम ब कदम आगे बढ़ते गए और एक मौके पर उस्मानी झंडा दीवारों के एक हिस्से पर लहरा दिया गया और ये मंज़र देख कर शहर के कई हिस्सों में मुजामत टूट गई डेविड कॉमिन जान चुके थे कि अब मजीद लड़ाई सिर्फ खून रेजी बढ़ाएगी उन्होंने मुजाकर का पैगाम भेजा सुल्तान मोहम्मद फाते जो फता के बावजूद गैर जरूरी कत्लो गत से ग्रेस करते थे उसने हथियार डालने की शर्त पर जान बख्शी की पेशकश की दोस्तों 15 अगस्त चौदह सौ ईस्वी को तराप जोन ने सर तस्लीम ख़म कर दिया उस्मानी फौज शहर में दाखिल हुई और मनज़म तरीके से अहम मकाम का कंट्रोल संभाल लिया गिरजा को नुकसान नहीं पहुँचाया गया मगर किला और फौजी तनसीबा अब स्मानी इंतज़ाम में आ गई थी ये लम्हा तारीख में एक अहद का अख्तित कीमत बन गया बाजनी सल्तनत का आखिरी सियासी मरकज़ अब मिट चुका था और बहराए अस्वद अब मुकम्मल तौर पर उस्मानी समंदर बन चुका था तराब उनके बाजारों में अब उस्मानी सिक्के चलते थे और इसकी बंदरगाह से अब वो बेड़े रवाना होते थे जो सल्तनत के मशरक़ी किनारे की हिफाजत करते थे शहर के लोग एक नए दौर में दाखिल हो चुके थे एक ऐसा दौर जिसमें वो दुनिया की सबसे ताकतवर सल्तनत का हिस्सा बनने वाले थे मगर इनके दिलों में वो दिन हमेशा याद रहेगा जब पहाड़ों और समंदर के बीच एक फ़ैसला कुन जंग ने इनकी तकदीर बदल दी थी दोस्तों फ़तः के बाद सुल्तान मोहम्मद फाते ने तराब सोन में वही हमत अमली अपनाई जो उन्होंने कुस्तूतनिया में दिखाई थी नजमो जब इंसाफ और तवील मुद्दती हुक्मरानी का मनसूबा सबसे पहले शहर में तैनात उस्मानी फ़ौज ने मुकम्मल अमन अमान कायम किया लूट मार या कत्लो गारत की इजाज़त किसी को नहीं दी गई ताकि शहरीों के दिलों में खौफ के बजाय अतमाद पैदा हो डेविड कोमिनोंस और इसके खानदान को कोस्तूनतनिया तुन भेज दिया गया जहाँ इब्तदा में इन्हें इज्जत व अहतराम के साथ रखा गया ताहम बाद में बगावत और बैरूनी साजिशों के शुबे में इन्हें ख़त्म कर दिया गया ताकि सल्तनत में किसी सियासी ख़तरे की गुंजाइश अब बाकी ना रहे शहर की फ़ौजी तनसीबा और किला उस्मानी इंतज़ाम में आ गया था गिरजाघरों को बरकरार रखा गया और ईसाई आबादी को इबादत की आज़ादी दी गई मगर अहम दफाई मकाम पर तुर्क काट तैनात किए गए तजारती रास्तों को दोबारा मनज़म करके बहरा असमत की तजारत को उस्मानी मरकजियत में शामिल किया गया ताकि ये खिता इकतदी तौर पर भी सल्तनत का मजबूत बाजू बना रहे सुल्तान ने तलाफ़ जोन में एक मजबूत गवर्नर कायम की जो न सिर्फ फ़ौजी दिफा बल्कि मुकामी अदालतों और इंतजामी की जिम्मेदार थी इस से शहर में इस्तेकाम पैदा हुआ और उस्मानी सल्तनत का मशरकी महाज महफूज हो गया दोस्तों यूं तलाफ जो कभी बासंतनी सल्तनत की आखिरी पनागा था अब उस्मानी सल्तनत का एक वफादार सूबा बन गया और बहराए मुकम्मल तौर पर उस्मानी अकतदार की अंदरूनी झील में तब्दील हो गया ये सिर्फ़ एक शहर की पता नहीं थी ये एक अहद का खात्मा और एक नई सल्तनत के इसकाम की नबीत थी बहराए अस्व जो कभी दुश्मनों के बेड़ों से भरा रहता था अब उस्मानी सल्तनत का महफूज़ पहरादार बन चुका था तारीख़ के सफ़ात पर यह जंग इसलिए अमर हो गई कि इसने हमें सिखाया जब क्यादत में बसीरत हो फ़ौज में हौसला हो और कुवत के सामने एक मकसद हो तो पहाड़ समंदर फसीलें सब झुक जाती हैं दोस्तों तराब की कहानी ख़त्म हुई मगर उस्मानी अजमत की दास्तान यहाँ से और भी बुलंद हो गई एक ऐसी दास्तान जो आने वाली सदियों तक दुनिया के नक्शे को बदलती रही तो ये थी त्राप सो की जंग की तारीख अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कमेंट में अपनी फीडबैक दीजिए वीडियो को लाइक कीजिए जजाक ख़ैरा असल